क्या आपको बार बार डकार आती है? यह एक सिर्फ पाचन का नॉर्मल हिस्सा है या किसी बीमारी का संकेत भी हो सकता है। आज हम इस वीडियो में ब्लीचिंग यानी कि डकार के बारे में आने के कारण, लक्षण, इलाज, दवाइयाँ, घरेलू उपाय और लाइफस्टाइल टिप्स को आसान भाषा में समझेंगे। हाय एवरीवन, मैं हूं मनोज फार्मासिस्ट। स्वागत है आपका मनोज फार्मासिस्ट चैनल में। यहां आप पाते हैं बीमारी और दवाई के बारे में संपूर्ण जानकारी। आज हम बात करेंगे ब्लीचिंग तब होता है जब स्टोमिच या ईसोफेजियस से गैस या हवा माउथ के जरिए बाहर निकलती है। यह एक नॉर्मल प्रोसेस है जिससे हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम एक्स्ट्रा एयर को बाहर निकाल देता है। लेकिन अगर डकार बार बार या ज़्यादा आए तो यह पाचन समस्या का संकेत हो सकता है। तो दोस्तों, आइए अब जानते हैं इसके प्रोसेस के बारे में। डकार आने के मुख्य कारण बहुत जल्दी खाना खाना या पानी, भोजन के समय बातें करना, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स जैसे कोल्ड ड्रिंक्स, स्पाइसी फूड्स का ज़्यादा सेवन करना, स्मोकिंग, धूम्रपान, एंजाइटी या तनाव, कोई डाइजेस्टिव प्रॉब्लम जैसे इंडिकेशन, एसिडिटी, गैस्ट्रिक, भोजन के दौरान बहुत ज़्यादा पानी पीना। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इसके लक्षण क्या हैं। मुख्य लक्षण: ब्लीचिंग, डकार आना, और इसके अन्य लक्षण भी हैं। पेट में भारीपन, ज़्यादा गैस बनना, एसिडिटी या हार्टबर्न, पेट फूलना, ब्लोटिंग, कभी कभी उल्टी जैसा महसूस होना। तो दोस्तों, आइए जानते हैं ट्रीटमेंट बाय डॉक्टर्स। डॉक्टर क्या ट्रीटमेंट देते हैं। लाइफस्टाइल एंड जनरल ट्रीटमेंट के जानेंगे हम। भोजन को चबाकर धीरे धीरे खाएं। भोजन के दौरान बातें ना करें। बहुत ज़्यादा पानी ना पिएं। स्पाइसी फूड और कार्बोनेटेड ड्रिंक्स को अवॉइड करें। मेडिसिन्स और डोज और जानते हैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में। सिरप, जेलुसिल कंपोजिशन, डेमिथिकोन, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, अमोनियम हाइड्रोक्साइड, डोज 2 चम्मच सुबह और शाम। साइड इफ़ेक्ट: कभी कभी लूज मोशन या कॉन्स्टिपेशन। नेक्स्ट मेडिसिन: टेबलेट डाइजिन कंपोजिशन, ड्राइड अल्मोनियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम सिंथिकॉन, डोज 2 गोली भोजन के आधे घंटे बाद ले सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट: ज़्यादा लेने पर कॉन्स्टिपेशन या लूज मोशन भी हो सकता है। नेक्स्ट टेबलेट है दोस्तों वोमिस्टॉप डोमपेरिडोन 10 mg, डोज 1 गोली सुबह और शाम 5 दिनों तक ले सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट: सिर दर्द, मुंह सूखना, कभी कभी एब्डोमिनल क्रैम्प्स। तो दोस्तों, आइए जानते हैं होम रेमेडीज के बारे में। गुनगुना पानी पीना डाइजेशन करने में मदद करता है। अदरक की चाय पेट की गैस और डकार को कम करती है। सौंफ और अजवाइन चबा सकते हैं। नींबू पानी हल्की मात्रा में लें। भोजन के बाद थोड़ी देर
टहलें जरूर। लाइफस्टाइल टिप्स, नियमित रूप से एक्सरसाइज करें। स्ट्रेस और एंजाइटी को कम करने के लिए एक्सरसाइज और प्राणायाम करें और हैवी मील्स की जगह हल्का हल्का और फ्रीक्वेंट मील लें। अल्कोहल और स्मोकिंग से हो सके तो बच के रहें। दोस्तों, ब्लीचिंग यानी कि डकार आना एक नॉर्मल बॉडी एक्शन है, लेकिन अगर यह बहुत ज़्यादा बार हो तो इसे नज़रअंदाज ना करें। सही लाइफस्टाइल, घरेलू उपाय और जरूरत पड़ने पर मेडिसिन से इसे आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और मैं हूं मनोज फार्मासिस्ट। मिलता हूं किसी अन्य नेक्स्ट हेल्थ टिप्स वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। थैंक यू।